देखो ये चिंगम वाल है, ज्यादा दूसरे के चिपकाए हुए चिंगम को आके चबाने लगते हैं। दरअसल इस चिंगम वाल की शुरुआत 1993 में हुई थी, जब दो लड़कों ने ऐसे वाल पर चिंगम चिपका दी थी। इन दोनों लड़कों को देखकर मौजूद बाकी लोग भी अपने मुंह से चिंगम निकालकर दीवार पर चिपकाने लगे और तब से ही दीवार पर चिंगम चिपकाने का ट्रेंड बन गया था। नंबर 2, जहाँ हम इंडियन अनफर्टिलाइजर खाते हैं वही चाइना वाले फर्टिलाइजर खाते हैं, जिसमें चूजा आधा बन चुका होता है। चाइना वाले इसे इसलिए खाते हैं क्योंकि उनका मानना है इसमें ज्यादा प्रोटीन और न्यूट्रिशन होता है और इन अंडों को ये रुचि से खाते हैं। वैसे इस पर आपकी क्या राय कमेंट करके जरूर बताना और इसी तरह वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लो।